प्रकृति की गोद में मासूम खेल। माँ की छाया में मुस्काता नन्हा पांडा, प्रकृति की ममता का है जीवंत फंडा। बॉल से खेलता खुशियों में झूमता, प्रकृति का प्रेम हर पल झलकता। न कोई भय न कोई स्वार्थ का बंधन, बस निश्चल आनंद और स्नेह का स्पंदन। कहती है ये छवि जीवन सरल रखो, प्रकृति से जुड़कर ही सच्चा सुख चखो।